हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक इन माय यूट्यूब चैनल आर एफ का नर्सिंग क्लासेस। तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे हिचकी और इसका इलाज, यानी कि जो हिक्कप होता है वो क्या होता है और क्यों आता है हिचकी, और इसका हम लोग ट्रीटमेंट कैसे कर सकते हैं, इसका घरेलू उपचार हम लोग क्या कर सकते हैं, और इसका जो एलोपैथिक ट्रीटमेंट होता है यानी कि दवा से हम लोग कैसे इसको ठीक कर सकते हैं, कौन कौन सा दवा हम लोग हिक्कप में यूज करेंगे, यानी कि हिचकी में कौन सा दवा हम लोग यूज करेंगे। तो सबसे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को लाइक कर दे और जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर दे, जिससे मैं जो भी नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। और आप मेरा वीडियो अगर फेसबुक पे देख रहे हैं तो प्लीज़ मुझे फेसबुक पे फॉलो करें। तो स्टार्ट करते हैं आज से क्लासेस विदाउट डिले। फर्स्टली इसका हम लोग इंट्रोडक्शन डिस्कस करेंगे। जो हिक्कप होता है यानी जो हिचकी होता है वो क्या होता है। तो हिक्कप इज ए रिफ्लेक्टिव एक्शन ऑफ आवर बॉडी, यानी कि जो हिक्कप होता है एक रिफ्लेक्टिव एक्शन होता है हमारे बॉडी का। इट ऑकर्स ड्यू टू इरेगुलर कंट्रैक्शन ऑफ डायफ्राम मसल्स, यानी जो डायफ्राम मसल्स होता है उसके इरेगुलर कंट्रैक्शन के कारण जो हिक्कप होता है वो ऑकर्स होता है, यानी कि अराइज होता है। नेक्स्ट दे रहा है, इन एक्सेसिव केस इट कम 1 to 4 टाइम बट इन सम केसेस इट कंटिन्यू एट 1 to 2 आवर्स, यानी कि बोल रहे हैं बहुत सारे केसेस ऐसा होता है जिसमें कि 1 से 4 बार तक आता है और स्वतः ठीक हो जाता है, और कुछ केसेस ऐसा होता है जिसमें कि वो ज़्यादातर लॉन्ग टाइम तक रह जाता है, जैसे कि 1 आवर्स 2 आवर्स तक रह जाएगा। तो उस टाइम में ट्रीटमेंट का नीड होता है पर्सन को। ये इंट्रोडक्शन था हम लोग का। ओवरऑल इसमें यही रह गया, एक रिफ्लेक्टिव एक्शन है जो कि हमारे कंट्रोल्स में नहीं होता है, और ये अराइज होता है जो डायफ्राम मसल्स होता है उसके इरेगुलर कंट्रैक्शन के कारण। और कुछ केसेस में जो हिक्कप होता है, जो हिचकी होता है, वो 1 से 4 बार आता है, वो अपने स्वतः ठीक हो जाता है, ऑटोमेटिक ठीक हो जाता है। बट कुछ केसेस ऐसा होता है जिसमें जो हिक्कप होता है वो 1 से 2 घंटे तक रह जाता है, उसमें ट्रीटमेंट का नीड होता है पर्सन को। इसका कॉजेज डिस्कस करेंगे कि होता क्यों है हिक्कप। तो एक्सेसिव इंटेक ऑफ अल्कोहल एंड कार्बोनेट फ्लूइड, यानी कि और कोई पर्सन ज़्यादा अल्कोहल लेता है या कार्बोनेट फ्लूइड ज़्यादा लेता है तो उसके कारण से हिक्कप हो सकता है। या ओवर डाइट, यानी कोई पर्सन है वो ज़्यादा खा लेता है तो उसके चलते भी हो सकता है। फास्ट ईटर, यानी कोई पर्सन है बहुत जल्दी जल्दी खाना खा रहा है तो उसके चलते भी हो सकता है। एक्सेसिव स्ट्रेस एंड टेंशन इन सम टाइम स्मोकिंग, यानी कि अगर कोई पर्सन ज़्यादा स्ट्रेस लेता है या टेंशन लेता है तो उसके चलते भी हो सकता है। या कोई पर्सन स्मोकिंग करता है तो उसके चलते भी जो हिचकी हो सकता है। कॉन्स्टिपेशंस के कारण हो सकता है। ट्यूमर और इन्फेक्शन से किसी पर्सन को तो उसके चलते भी हो सकता है। या कोई नर्व डैमेज हो गया है तो उसके चलते भी जो हिक्कप है वो अराइज हो सकता है। ओवरऑल कॉजेज में यही दे रहा है कि कोई पर्सन ज़्यादा अल्कोहल या कार्बोनेट फ्लूइड लेता है तो उसके चलते भी हिचकी हो सकता है। ओवर डाइट के चलते भी हो सकते हैं, ज़्यादा कोई पर्सन खा लेता है या कोई पर्सन जल्दी जल्दी खाता है उसके चलते भी हो सकता है। या कोई पर्सन ज़्यादा स्ट्रेस या टेंशन लेता है या स्मोकिंग करता है तो उसके चलते भी हिचकी आ सकता है। कॉन्स्टिपेशंस के चलते भी हो सकता है, ट्यूमर या इन्फेक्शन के चलते भी हो सकता है, या कोई पर्सन का नर्व डैमेज हो गया है तो उसके चलते भी जो हिचकी है वो अराइज हो सकता है। इसका ट्रीटमेंट क्या हो सकता है, तो सबसे पहले हम लोग इसका डोमेस्टिक ट्रीटमेंट डिस्कस करेंगे, यानी कि घरेलू उपचार हम लोग क्या कर सकते हैं उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो इसमें दे रहा है ड्रिंक कोल्ड वाटर, यानी कि फर्स्ट जो डोमेस्टिक ट्रीटमेंट में दे रहा है ड्रिंक कोल्ड वाटर। ड्रिंक कोल्ड वाटर में क्या दे रहा है कि जो ठंडा पानी पियेंगे इसमें और थोड़ा आगे की तरफ झुककर ठंडे पानी को पियेंगे, जिसके चलते पर्सन का हिचकी ठीक हो जाएगा। और एक एक घूंट करके पीना है, यानी कि जो पानी है उसको धीरे धीरे पीना है। जैसे ठंडे पानी पीना है आगे की तरफ झुककर और धीरे धीरे पानी को पीना है। नेक्स्ट दे रहा है गागल्स ऑफ कोल्ड वाटर, यानी कि जो ठंडा पानी है उससे गलाला करना है। नेक्स्ट दे रहा है डीप ब्रीथ एंड स्टे इट फॉर सम टाइम, यानी जो थर्ड नंबर दे रहा है सांस डीप ब्रीथ लेना है कि गहरा सांस लेना है और इसको कुछ समय तक रोक के रखना है, जिसके चलते जो ब्लड होता है उसमें CO2 का जो अमाउंट होगा बढ़ेगा तो उससे माइंड डिस्ट्रैक्ट होगा, जिसके चलते हिचकी बंद हो जाएगा। नेक्स्ट दे रहा है 1 स्पून शुगर टेकन इन माउथ फॉर 5 सेकेंड देन आफ्टर ड्रिंक 1 ग्लास ऑफ वाटर, यानी कि जो 4 नंबर दे रहा है ट्रीटमेंट में 1 चम्मच शुगर लेंगे, यानी कि 1 चम्मच चीनी लेंगे और उसको 5 सेकेंड तक मुंह में रखेंगे और उसके बाद 1 गिलास पानी को पियेंगे, जिसके चलते क्या होगा जो हम लोग का वेगस नर्व होता है
वो स्टिमुलेट होगा और जो हिचकी होगा उसके बाद बंद हो जाएगा। ओवरऑल डोमेस्टिक ट्रीटमेंट में यही दे रहा है कि ठंडा पानी को पीना है फर्स्ट नंबर, और आगे की तरफ झुककर धीरे धीरे पानी को पीना है, और ठंडे पानी से गार्गल करना है यानी कि गलाला करना है। और थर्ड नंबर दे रहा है गहरा सांस लेना है और इसको कुछ समय तक रोक के रखना है, जिसके चलते हम लोग का जो ब्लड होता है उसमें CO2 का अमाउंट बढ़ेगा, तो उसके चलते जो हम लोग का माइंड होगा वो डिस्ट्रैक्ट होगा, जिसके चलते हिचकी बंद हो जाएगा। नेक्स्ट दे रहा है फोर्थ नंबर 1 चम्मच चीनी लेना है और उसको माउथ में कुछ सेकंड तक रखना है, यानी कि 5 सेकंड तक रखना है इसको, और उसके बाद 1 गिलास पानी को पीना है, जिसके चलते हम लोग का वेगस नर्व स्टिमुलेट होगा और जो हिचकी होगा वो बंद हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग का मेडिसिन के द्वारा हम लोग कैसे ट्रीटमेंट कर सकते हैं, जिसको एलोपैथिक ट्रीटमेंट बोलते हैं। तो सिर्फ रीड देंगे, यानी कि एनेस्थेटिक विथ एंटाफिड सस्पेंशन होता है तो उसको देंगे। और नेक्स्ट दे रहा है सिर्फ एसी कैन 2 स्पून देंगे, 2 टाइम देंगे इसको, 2 to 4 टाइम देंगे, सॉरी, इसको एक दिन में 2 से 4 बार देंगे, 2-2 चम्मच। नेक्स्ट है टैबलेट ड्रोटिन DS देंगे, डोटावेरिन, ड्यू टू यानी कि कोई भी एब्डोमेन में प्रॉब्लम ना हो हिचकी के चलते, उसके लिए हम लोग ड्रोटिन देंगे DS सुबह और शाम। ओवरऑल इसमें यही दे रहा है कि सिर्फ रीड देंगे और सिर्फ एसी कैन देंगे 2 चम्मच, दिन में 2 से 4 बार तक दे सकते हैं, पेशेंट के कंडीशन पे डिपेंड करता है ये। और टैबलेट ड्रोटिन DS देंगे, इसको ड्रोटावेरिन 80 mg हम लोग इसका कंपोजिशन होता है। इसको ड्रोटिन DS इसलिए देंगे जो पेशेंट है हिचकी आ रहा है तो उसके चलते पेशेंट के जो एब्डोमेन है उसमें कोई प्रॉब्लम अराइज ना हो। इसको 2 टाइम देंगे ड्रोटिन DS को, मॉर्निंग में और इवनिंग में। इसी में कंटिन्यू किया है जो हिचकी अराइज होता है डायफ्राम मसल के इरेगुलर कंट्रेक्शन के कारण, तो मसल्स रिलैक्सेंट के रूप में हम क्या क्या दे सकते हैं। टैबलेट इसमें दे रहा है टैबलेट लियोफेन दे सकते हैं, बैक्लोफेन जिसका कंपोजिशन होता है बैक्लोफेन 10 mg, मॉर्निंग और इवनिंग में इसको हम लोग दे सकते हैं पेशेंट को। और ज़्यादा इमरजेंसी केस हो और हिचकी का तो उसमें हम लोग क्या दें कि जो भी ट्रीटमेंट दे देने के बाद भी पेशेंट का जो हिचकी है वो आराम नहीं होता है, यानी कि उसको इमरजेंसी केसेस बोलेंगे, तो उस केस में हम लोग कौन कौन सा ट्रीटमेंट पेशेंट को दे सकते हैं। तो इंजेक्शन ड्रोटिन 2 ml देंगे, जिसका कंपोजिशन होता है ड्रोटावेरिन HCl 40 mg, इसको IM यूज करेंगे, यानी कि जो इंजेक्शन ड्रोटिन 2 ml है उसको IM यूज करेंगे, इनके मांस में देंगे। और इंजेक्शन मेगाटील देंगे, जिसका कंपोजिशन होता है क्लोरोप्रोमाजाइन 50 mg होता है इसका कंपोजिशंस, इसको 2 ml देंगे, पेशेंट को IM यूज करेंगे इसको भी। टैबलेट क्लोजाइन देंगे, मॉर्निंग और इवनिंग में दे सकते हैं। ओवरऑल इसमें यही दे रहा है। मसल रिलैक्सेंट के रूप में हम लोग टैबलेट लियोफेन देंगे, जिसका कंपोजिशन बैक्लोफेन 10 mg होता है, मॉर्निंग और इवनिंग में दे सकते हैं। और इमरजेंसी केसेस में इंजेक्शंस का यूज करेंगे, फिर ड्रोटिन 2 ml दे सकते हैं पेशेंट को, IM यूज करेंगे। इंजेक्शन मेगाटील देंगे 2 ml, IM इसको भी यूज करेंगे। और टैबलेट क्लोजाइन दे सकते हैं पेशेंट को, मॉर्निंग और इवनिंग में यूज करेंगे इसको भी। देन थैंक यू ऑल एंड आई होप जो आज का क्लासेस था हिचकी और इसका इलाज, जो हिकअप क्यों होता है और क्या होता है और इसका इलाज हम लोग कैसे कर सकते हैं, डोमेस्टिक ट्रीटमेंट क्या है इसका, तो आई होप आज के क्लासेस आप सबको समझ में आया होगा। तो अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर दें, जिससे मैं जो भी नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। और आपको इस क्लास से रिगार्डिंग कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, वहाँ मैं रिप्लाई करूँगा। और आपको अगर किसी भी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, आई विल ट्राई कि उस टॉपिक पे वीडियो अपलोड करूँ। देन थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।